समाज साधना न्यूज समाज हिता सदैव अग्रेसर आशिया कप 2025 हजार पंचवीस मध्ये येत्या चौदा सप्टेंबर रोजी भारत आणि पाकिस्तान यांच्यात टी ट्वेंटी सामना रंगणार आहे एकीकडे क्रिकेट चाहत्यांसाठी भारत आणि पाकिस्तान यांच्यातील सामना परवानी ठरत असताना यावेळी मात्र पहलगाम हल्ल्यामुळे पाकिस्तानबाबत मोठा रोष देशभरातून व्यक्त होतोय अशातच महाराष्ट्रात शिवसेना ठाकरे गट सामना खेळण्याविरोधात चौदा तारखेलाच मोर्चा काढणार असून त्यात आता आदित्य ठाकरेंनी थेट भारतीय क्रिकेट बोर्ड आणि खेळाडूंना लक्ष केलंय पाहुयात मला भारत पाकिस्तान मॅच बद्दल आम्ही गेले एक दीड महिने हाच प्रश्न विचारत आहे की सरकार केंद्र सरकार गप्प का आहे जगभरात खासदारांचे डेलिगेशन पाठवले विरोधी पक्षाचे खासदार त्याच्यात होते ऑपरेशन सिंदूर कसं झालं ह्याच्या मागे पाकिस्तान कसं आहे ह्याच्या मागे चायना कसं आहे आपण जगाला सांगत गेलो पण कदाचित दुर्दैव हे आहे की आज ती खरी भाजपा होती ती सत्तेत नाहीये भाजपनी आयडिओलॉजी आपली बदललेली आहे विचारधारा बदललेली आहे हे आज दिसायला लागलेलं आहे हे दुर्दैव देशाचं आज जर खरी भाजपा असती सत्तेत तर आज बीसीसीआयला प्रश्न विचारला असता की तुम्ही हिंमतच कशी करता खेळ खेळण्याची पण आज बीसीसीआय पैशांची लालच दाखवून आपण पाहतोय ज्या देशाने आपल्या देशावर हमला केला आपल्या तिथे मारून टाकलं सिंधूर पुसलं ऑपरेशन सिन्दूर कदाचित भाजपा बिहार में निवड़ुकी साथी वापरे क्या पाकड़ बरोबर आज बीसीसी क्रिकेट खेलता है ये दुर्दैव देश को मैच को लेकर जाना होगी और जहां तक सरकार का तर्क है तो ये कहा जा रहा है कि काफी और भी कंट्रीज हैं तो पाकिस्तान के वजह से सिर्फ बाकी जो कंट्रीज है उनसे जिस पाकिस्तान ने हमारे देश पे सिर्फ एक नहीं तो अनगिनत हमले किए हैं जिस पाकिस्तान से हमारे देश में आतंकवाद का फैलाव होता है जिस पाकिस्तान ने पहलगाम में बहुत सारे सिंदूर को मिटा दिया उस पाकिस्तान के साथ बीसीसीआई खेलने के लिए इतना आ, इतने एक्साइटेड क्यों है क्या यह पैसों के लिए हो रहा है पैसों की लालच है टीवी रेवेन्यू के लिए है एड रेवेन्यू के लिए है कि प्लेयर्स को जो फीस मिलती है उसके लिए है क्या हम ये सोच नहीं सकते कि जिस पाकिस्तान ने हॉकी के एशिया कप को बॉयकआउट किया क्योंकि वो हिन्दुस्तान में है हमारी सरजमीन पे है तो अगर पाकिस्तान बॉयकआउट कर सकती है तो हमारी बीसीआई क्यों नहीं बैकअ कर सकती दूसरी बात यह है कि अगर असली भाजपा आज सत्ता में होती तो यह नहीं होता भाजपा ने अपनी आइडियोलॉजी बदल दी है और जिस ऑपरेशन सिंदूर का अभी बयान और इस्तेमाल बिहार की पॉलिटिक्स में होगा उसी ऑपरेशन सिंदूर के लिए हमने देश भर में नहीं तो दुनिया भर में कहा था कि इसके पीछे पाकिस्तान था इस हमले के पीछे उसी पाकिस्तान के साथ सरकार जब चुप बहती है खेलने के लिए बीसीसीआई जब खेलती है तो ये दुर्भाग्य है तो आप अपील करेंगे कहीं ना कहीं जो मैच तो है उसको बॉयकॉट किया जाए देखने के लिए भी बिल्कुल और यही है कि सारे जो लोग मेरे तो यही अपील है कि हर ब्रॉडकास्टर को भी ये बॉयकॉट करना चाहिए अपने परिसर महत्व पहाड़ी आम समाज साधना न्यूज चैनल यूट्यूब वर सब्स्क्राइब करा बेल आईकॉन प्रेस करा